अस्सलामुअलैकुम वेलकम बैक यूट्यूब चैनल पंजाबी व्लॉग। ते सब तो पहले लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भुलना ते वीडियो ने शेयर करो। ते अज का मौजू है असी आई ड्रोन के नाल शूट लैने ने एफल टावर, ग्रैंड मस्जिद ते तलवार चौक वगैरह। ते आओ मिलने एफल टावर जाके। सबसे पहले उसी कढ़ांगे अपनी मोटरसाइकिल। सो तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूंगा, और मेरा एहसान मानते रहना और मेरी नाशुक्री ना करना। तो बई असी आ गए हैं एफल टावर। ते आओ एफल टावर दे बनाने आप ड्रोन शूट लेने इंशाल्लाह। ते आओ मिलने ड्रोन दे नाल।